तो बच्चों, आज हम महादेवी वर्मा द्वारा लिखित कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है कहाँ रहेगी चिड़िया। आंधी आई जोर शोर से, डाली टूटी हैं चकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारी को, पर वो ची ची कर्राती है, घर में तो वो नहीं रहेगी। अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाएं, कैसे यह घोंसला बनाएं, कैसे फूटे अंडे जोड़ें, किससे यह सब बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी।